बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। ये मेरे पास मदरबोर्ड है जी आरएम का। इसका पार्ट नंबर है LA-4241P। इसमें प्रॉब्लम ये थी कि ये बिल्कुल डेड कंडीशन में है। डेड कंडीशन में आया था। मैंने इसे चेक भी किया और इसे डायग्नोज करने की कोशिश की, लेकिन हुआ नहीं। मुझसे ये रिपेयर हुआ नहीं। लेकिन जो हमारे पास बच्चे यहाँ पे काम करते हैं कि उन्होंने रिपेयर किया है। और हुआ क्यों नहीं, देखें, जब हम भगड़ में चेक करते हैं ना किसी चीज़ को, मतलब जल्दी जल्दी में उसको रिजॉल्व करने की, प्रॉब्लम को फिक्स करने का कोशिश करते हैं, तो ऐसा होता नहीं है। आपको स्टार्ट से लेना पड़ता है, स्पेशली डेड कंडीशन में जब मदरबोर्ड आएगा। और इंशाल्लाह मैं जल्दी ही एक वीडियो बनाऊंगा जिसपे मैं तफसील के साथ आपको ये बताऊंगा कि इन केस अगर आपके पास एक लैपटॉप आ जाता है डेड कंडीशन में, आप उसे कैसे चेक करेंगे, उसका फर्स्ट स्टेप क्या होगा, सेकंड क्या होगा, थर्ड क्या होगा, फोर्थ क्या होगा। लेकिन खैर, मैंने इतनी भी इसमें लापरवाही नहीं बरती इस मदरबोर्ड में, कि इसमें जो मैंने डायग्नोज किया, सबसे पहले वो, एक मिनट ज़रा मैं बोर्ड निकाल लूँ। इस पे मैंने जो सबसे पहले डायग्नोज किया था, इसका वीन सेक्शन चेक किया। वीन सेक्शन जो था वो बिल्कुल ओके है। इंशाल्लाह ये मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि वीन सेक्शन को किस तरह से चेक किया जाता है, चार्जिंग आईसी को चेक किया जाता है। उसी वीडियो को आगे लेके जाएंगे जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि डेड कंडीशन में लैपटॉप जो वो किस तरह से चेक किया जाएगा, और हर सेक्शन की अलग अलग वीडियो होगी कि उसे चेक किए कैसे करेंगे। तो वीन सेक्शन चेक किया, उसके बाद मैंने इसका चार्जिंग सेक्शन चेक किया। 5 वोल्ट और 3 वोल्ट जो है वो चेक किए। यहाँ पे 5 वोल्ट और 3 वोल्ट जो थे वो दोनों ही बन रहे थे, मतलब ऑलवेज कॉइलों से जनरेट हो रहे थे। उसके बाद जो मेरा डाउट गया वो आईओ कंट्रोलर पे गया। आईओ कंट्रोलर पे मैंने इसका जो सप्लाई चेक की, VCC, AVCC, KBC और EC रीसेट, तो इसके अलावा RSM रीसेट, ये सब कुछ बन रहा था। उसके बाद मैंने बटन की सप्लाई भी चेक की, कि जब बटन हम ड्रॉप करते हैं, जो पावर बटन इन जो है वो काम कर रहा है, कि वो मुझे वहाँ पे कुछ डाउट था, क्योंकि जैसे मैं बटन प्रेस करता था, जो बटन पे 3.3 वोल्ट होते थे, उनमें से सिर्फ 1 वोल्ट ही ड्रॉप होता था, मतलब पूरी की पूरी वोल्टेज ग्राउंड नहीं होते थे। लेकिन मैंने एक थोड़ी सी मिस्टेक की कि यहाँ पे जो लाइट के इंडिकेटर है मैंने लेके चला कि शायद इनमें प्रॉब्लम है, क्योंकि जैसे पावर हम प्लग करते हैं, कोई ना कोई लाइट का इंडिकेटर जो है वो सम टाइम ऑन हो जाता है। तो चूंकि मैंने वो बटन पे इसलिए तवज्जो नहीं दी कि लाइट तो कम से कम ऑन होनी चाहिए थी बैटरी लगा के, तो मैंने फिर उस बटन पे ज़्यादा तवज्जो नहीं दी। और उसके बाद मैंने इसकी बायोस की, और वीनाफिक्स पे अगर आप इस मॉडल को, इस पार्ट नंबर को रिसर्च करेंगे तो वहाँ पे आपको ASUS की जो है वो बायोस दिखाएगा। खैर, बायोस जो है वो हमने डाउनलोड की, इंस्टॉल की, तो उसके बाद मैं इसे छोड़ के चला गया। अब बच्चों ने डायग्नोस किया, तो आज मैंने सुबह आके पूछा कि हाँ भाई वो बोर्ड ओके हुआ या हुआ कि नहीं। बोला जी बोर्ड ओके हो गया। तो जाहिर है मैं तजस्सुस बढ़ा, मैं इनसे पूछूं तो सही क्या हुआ। उन्होंने कहा जी एक तो हमने बायोस की है, और सेकंड यहाँ से एक जंपर लगाया है, आप देख सकते हैं ये जंपर वायर, और ये सीधा बटन पे गया। मतलब वही सिग्नल जो मैं छोड़ के गया था, कि मुझे डाउट था कि इसमें प्रॉब्लम हो या ना हो, क्योंकि ये तकरीबन 3 वोल्ट में से 1 वोल्ट जो था वो ड्रॉप कर रहा था। और अब आपको इस बात का अंदाज़ा हो गया होगा कि अगर कुछ वोल्टेज थोड़े बहुत मिसिंग में आए तो आपने उन्हें ज़रूर चेक करना है। तो मैं आपको एक मज़े की बात बता दूं, जैसे ये 3 वोल्ट में से 1 वोल्ट ड्रॉप करता था, तो मैंने मीटर के प्रोब से भी इसे ग्राउंड करके देखा था, लेकिन तब भी ये ऑन नहीं हुआ था। एक्चुअल में मदरबोर्ड में 2 प्रॉब्लम्स थी, एक तो इसकी बायोस की प्रॉब्लम थी, और सेकंड यहाँ पे पावर बटन की प्रॉब्लम थी। अब पावर बटन पे जो प्रॉब्लम थी वो मैं आपको सिग्नल बता दूं, उसका वो कुछ इस तरह के नामों से होता है, NVS ऑन, और या फिर पावर बटन इन, जो आयो कंट्रोलर की तरफ एक एरो मार्क होता है। अगर आप एस्टीमेटिक देखें तो आपको पता चल जाएगा, वहाँ से एक जंपर यहाँ पे लगा दिया। लेकिन अब हम जैसे ही इसको बटन को प्रेस करेंगे, वोल्टेज सारे ड्रॉप हो जाएंगे, और हमारा जो मदरबोर्ड है वो ऑन हो जाएगा। तो छोटी छोटी बातों की आपने केयर करनी है। इसके अलावा मैंने एक और केस देखा था जिसमें LCD का जो डिस्प्ले था वाइट था, तो वहाँ पे जो LCD के VCC वोल्टेज थे वो 3 आने चाहिए थे, लेकिन मुझे वहाँ पे 3.3 वोल्ट, लेकिन मुझे वहाँ पे 2.5 या 2.7 के अराउंड वोल्ट मिल रहे थे, और ये काफ़ी अर्सा पहले की बात है। तो मैंने उन्हें इग्नोर करना चाहा, लेकिन मैंने फिर भी कहा कि इसे मैं 3 वोल्ट करके देखा हूँ। जैसे मैंने वहाँ पे 3 वोल्ट जंपर किए, तो LCD का जो डिस्प्ले था वो जो है वो आ गया था, मतलब डिस्प्ले जो वाइट था वो असल डिस्प्ले में तब्दील हो गया था। बात करने का मकसद ये है कि 0.3 वोल्ट का डिफरेंस था, सिर्फ 0.3 वोल्ट का
तब भी वो लैपटॉप जो था वो वाइट स्क्रीन दे रहा था, वो डिस्प्ले नहीं दे रहा था। तो इसलिए आपने इन चीज़ों में छोटी छोटी जो मेजरमेंट है, छोटे छोटे जो सिग्नल हैं, छोटे छोटे जो वोल्टेज हैं, इन्हें इग्नोर नहीं करना। सम टाइम हम बड़ी चीज़ की तरफ मतलब तवज्जो होती है हमारी कि ऐसा हो जाएगा या वैसा हो जाएगा, स्पेशली जब हम कोई वीडियो देखी हो, वहाँ से कुछ सीखा हो, तो जब हमारे पास कोई उससे मिलती जुलती प्रॉब्लम बोर्ड आएगा तो हमारा जो डेफिनेटली जो ध्यान है, जो तवज्जो है, वो बिल्कुल वहीं चली जाएगी। यार हमने वो वीडियो देखी थी तो उससे मिलती है तो प्रॉब्लम वहीं होगी। ऐसा नहीं होता है लेकिन बहुत कम होता है। लेकिन आपने आराम से स्टार्ट से और एक प्रॉपर वे से डायग्नोज करना है कि किस तरह मदरबोर्ड अगर आपके पास आ गया है, वो डेड कंडीशन में है, तो आप स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक करेंगे। अब आपके ज़हन में ये सवाल होगा कि भाई बताएं कैसे चेक करेंगे। उसके लिए मैं इंशाल्लाह 1-2 दिन में वीडियो अपलोड करूँगा जिसमें मैं आपको तफसील के साथ बताऊंगा। बहरहाल अभी हम इसका जो है ना वो डिस्प्ले चेक करते हैं। इसमें पहले ऑन करता हूँ, उसके बाद मैं डिस्प्ले चेक करता हूँ इसका। ये देखिए अब यहाँ पे कौन सा सिग्नल है, उसकी शनाख्त किस तरह से की जाती है। जो लोगों ने या जिन स्टूडेंट्स ने कोर्सेज वगैरह किए हुए हैं या जिनकी स्टडी बहुत ज़्यादा है, तो उन्हें ये बहुत आसानी से समझ आ जाती है कि किस सिग्नल की बात की जा रही है। लेकिन अगर आपने नहीं किया तो आप कुछ ना कुछ करें अपनी अर्निंग के लिए, लर्निंग के लिए। अर्न आप खुद ब खुद ही कर लेंगे। यहाँ पे देखें 3.3 वोल्ट है, बटन में प्रेस करूँगा, यहाँ पे 0 हो गए हैं। अब जैसे मैं बटन प्रेस करता था यहाँ पे तो 0 हो जाते थे, लेकिन आयो कंट्रोलर पे यहाँ पे वोल्टेज 0 नहीं होते थे, वहाँ पे तकरीबन 1 वोल्ट ही ड्रॉप। 3.3 वोल्ट है तो यहाँ पे जो वोल्ट ड्रॉप होते थे वो तकरीबन 2.7 रह जाते थे या 2.5 वोल्टेज रह जाते थे। लेकिन इन्हें रहना नहीं चाहिए, जितने भी वोल्टेज हैं वो सभी के सभी ही ड्रॉप होने चाहिए थे, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा था। मदरबोर्ड जो ऑन हो गया। आप यहाँ पे एक लाइट का इंडिकेटर देख सकते हैं और एक यहाँ पे पावर बटन भी आपको नजर आए। चले मैं इसका एक मरतबा डिस्प्ले चेक कर लेता हूँ, क्योंकि इसकी जो बायोस है वो भी डाउटेड है कि आया वो ठीक भी है या नहीं। क्योंकि मैंने आपको बताया कि वीनाफिक्स पे जो बायोस दी गई थी ना, वो थी हमारी असूस के बोर्ड्स की, वो बता रहे थे। तो ये RM का बोर्ड है, तो मुझे भी ये एसर या तोशिबा का लग रहा था, मैंने देखा नहीं था, तो मैं भी उन्हें बोल रहा था कि भाई हमें तोशिबा एसर की बायोस चाहिए, हमारे पास एसर का बोर्ड है, RM का, वो असूस का नहीं है। तो खैर मैं अभी इसका एक मरतबा डिस्प्ले चेक करता हूँ। मैंने LVD कनेक्टर लगा दिया है और एक ये है, ये शायद कैमरे का होगा। और यहाँ पे पावर को प्लग किया और मैं इसे ऑन करता हूँ एक बार। इसका जो डिस्प्ले है वो आ गया है, ऊपर से रोशनी रिफ्लेक्ट हो रही है। इसकी शायद लाइट जो बहुत डिम है और ऊपर रोशनी की वजह से आपको बहुत डिम नज़र आएगी। यहाँ पे देखिए ये आपको इसमें डाटा नज़र आ रहा है और ये इस तरह से शायद LVD केबल की प्रॉब्लम है या अंदर से, हाँ जी LVD केबल की प्रॉब्लम है। इसमें आपको डाटा नज़र आ गया, ऊपर से रोशनी बहुत तेज़ है तो इसलिए मे भी आपको ठीक से नज़र ना आए। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ ये भी आपको पसंद आई होगी। इसलिए आप अगर आपकी 5 वोल्ट 3 वोल्ट की सप्लाई बन रही है कॉइलों पे और आपकी आयो की जो रिक्वायरमेंट है वो फिल है, तो आप एक मरतबा बटन को चेक कीजिए कि जो सिग्नल यहाँ पे बटन का इनपुट में आता है, फिर आयो कंट्रोलर आउटपुट में भी एक देती है PCH को या इंटेल की चिप को, जो मेरे पास इस बोर्ड में ये लगी हुई है। तो वो देखिए आउटपुट में दे रही है कि नहीं दे रही, की शॉर्टेज तो नहीं है। तो इस तरह से आप मदरबोर्ड को डायग्नोज कर सकते हैं। खैर जो स्टार्टिंग की वीडियो थी कि जो इससे पहले मैंने चेक किया हुआ था, मदरबोर्ड को डायग्नोज किया हुआ था, वो कैसे करेंगे उसकी भी वीडियो इंशाल्लाह मैं अपलोड कर दूंगा बहुत जल्दी। मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।